यदि आपके बच्चे को बहुत ज्यादा खांसी हो रखी हो और रात में ठीक से सो भी नहीं पाता है, तो ये वीडियो आपके काम की है। आपने कई जगह से ट्रीटमेंट भी लेके देख लिया, पर फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ। इसका मुख्य कारण है चिकनी, तली हुई व ठंडी चीजों का सेवन, क्योंकि इन्हीं चीजों से खांसी बनती है। इसलिए इन चीजों जैसे दूध, दही, चावल व केला बच्चे को ना दें। दूध की जगह दूध में चाय पत्ती डाल के दें। यदि आप 5 दिन ये परहेज रख लोगे तो बच्चे को 5 दिन में ही खांसी में आराम आ जाएगा। एक बार जरूर प्रयोग करके देखें, क्योंकि ये कोई बहुत महंगा या मुश्किल इलाज भी नहीं है। ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है।